So we have done that the large number of diseases are actually caused by infections, and these infections are caused by variety of organisms. The disease causing organisms, जिनको हमने कैटेगरीज में डिवाइड किया था. व्हाई डू वी डिवाइड देम इन कैटेगरीज? बिकॉज व्हेन वी डिवाइड देम इन कैटेगरीज वी नो दैट देयर समथिंग आर कॉमन. ठीक है, लाइक ऑल द वायरसेस हैव समथिंग कॉमन दैट दे डू नॉट हैव देयर ओन सिस्टम, सो दे विल बी यूजिंग द होस्ट मशीनरी फॉर देयर फंक्शन. सो इट इज वेरी इजी इफ यू कम टू नो दैट व्हाट डिजीज आर कॉज्ड बाय वायरल. यू हैव प्राइमरी आइडिया दैट दीज आर दोज ऑर्गन्स विच डू नॉट हैव माइटोकॉन्ड्रिया, गॉल्जी बॉडी, राइबोसोम, साइटोसोम एक्सेट्रा एक्सेट्रा. सो दे विल बी अटैकिंग ऑन अस एंड यूजिंग आवर मशीनरी फॉर देयर बेनिफिट. ओके, इफ वी टॉक अबाउट द बैक्टीरिया, वी नो दैट द बैक्टीरिया आर काइंड ऑफ ऑर्गन विच मे बी ग्राम पॉजिटिव, ग्राम नेगेटिव, दे हैव सेल वॉल मेड अप ऑफ पेप्टिडोग्लाइकन एंड दिस. इफ वी हैव टू मेक एंटी एंटीबॉडी, वी हैव टू कंसिडर दैट दे हैव गॉट सेल बॉडी एंड इफ वी कैन सेल वॉल. सो इफ वी कैन डिजॉल्व द सेल वॉल वी विल बी एबल टू कंट्रोल द डिजीज. सो दैट इज वाई वी क्लासीफाई दम द कैटेगरीज. सो ऑल द डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स आर कॉल्ड पैथोजेंस. One mark question. All the disease causing organisms are called pathogens. Now, the life of pathogen in the body of host is not so easy. ऐसा नहीं है any organ will come in the body and they will attack and मजे आ गए हैं सब तो क्या खाना पीना सब जगह. No. Whenever they are in the body, our body has several line of defense, which we will study later in the same chapter. Where our body has got several line of defense, which either they will not let them come in the body, or even if they come in the body, they will not be welcomed. बोले आ जाओ, रह लो, खाओ, पियो, मौज करो. ऐसा नहीं है. Our body will constantly attack them. Our body will constantly provide them harsh conditions, which may not be good for them. So they have to adapt. They have to adapt according to our body's physiology, our body's ecosystem. Our body, say for example, if any pathogen enters through the digestive system, it will go into the stomach. First of all, it will be in the mouth, and mouth is called lysozyme. Lysozymes are the bacteria killing enzymes. So they may kill bacteria. So yes, in spite of that, suppose they are in the form of spores, that the spores have got cysts and the cysts can protect themselves, तो वो माउथ से निकल जाएंगे. दे विल गो इन टू द स्टमक, देन स्टमक विल प्रोवाइड अनदर कंडीशन, दैट इज हार्श कंडीशन, दैट इज हाइड्रोक्लोरिक एसिड. चलो उन्होंने वो वाला भी पास कर लिया, देन दे विल गो टू द ड्यूओडेनम वेयर बाइल ड्यूक्स विल बी देयर. ठीक है, सो टाइम एंड टाइम अगेन द वेरियस टाइप ऑफ बैरियर्स विल बी देयर विच विल बी प्रोटेक्टिंग अस फ्रॉम दीज एंड कीपिंग आवर बॉडी इन टू अ गुड कंडीशन, तो ताकि हम बचे रहें इनसे. इन स्पाइट ऑफ दैट most of the bacteria are able to cause diseases in us. Why? Because they are well adapted. They are adapted for living in our body. ठीक है, so that is something very important. So every pathogen which is living in our body is adapted. वो हमारी body के अंदर रहने के लिए adapt होगा. Now किस जगह पर रहेगा? Is that all pathogen can enter and live in the same place? It is not so. Every pathogen has different place to live. ठीक है, कहाँ पे वो अटैक करेंगे, कहाँ पे वो रहेंगे, दैट इज डिफरेंट. इट इज ऑल्सो नॉट नेसेसरी दैट इज दे द प्लेस फ्रॉम वेयर दे आर एंटरिंग दे विल अटैक देयर ओनली. ऐसा भी नहीं है. पोलियो का वायरस मुंह से जाता है खाने और पानी के साथ में, बट इट अटैक्स इन टू द मसल्स ऑफ द लेग्स मेनली. द मलेरिया पैथोजन एंटर्स फ्रॉम द स्किन, मस्किटो बाइट, बट इट अटैक्स लिवर एंड आरबीसी सेल्स. So entry may be something else. The place where they inhabit in the body, कहाँ पर उनको जाकर रहना, वो भी अपने आप में different है. चलिए, we study some of the common diseases. As yesterday I already classified some of the diseases. उनमें सबसे पहले यहाँ पर in the book is given the bacterial diseases. And the very first example of bacterial disease is given as typhoid. The name of the pathogen is Salmonella typhi. याद कर लेना, one mark question है. Pathogen is caused by or name of the pathogen of typhoid, Salmonella typhi. Biological name is, you should remember how you have to write. In italics, first letter capital, genus capital and rest all in small. ठीक है, now कहाँ से आ रहा है ये? It enters with food and in the small intestine. Food के साथ में आ रहा है तो food के साथ में पानी भी हो सकता है ना, and then migrate to other parts through blood.
सिम्टम्स क्या है, व्हाट आर द सिम्टम्स, सिम्टम्स में मेरे को मिल रहा है 39 टू 40 डिग्री, 37 डिग्री टेम्परेचर होता है बॉडी का, बट वंस पर्सन गेट टाइफाइड डे बाय डे टेम्परेचर विल गो ऑन इंक्रीजिंग, फीवर विल दैट इज द बॉडी हीट विल गो ऑन इंक्रीजिंग, तो 37 से वो 37.5 हो जाएगा, 38 हो जाएगा, 39, 40 तक पहुँच जाएगा, एंड इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर ए पर्सन हैविंग ए टेम्परेचर ऑफ 40 डिग्री सेल्सियस टू सर्वाइव. Now what other symptoms? Weakness, because it is affecting the digestive system. तो digestive system का क्या काम करता है, absorption. तो आप कुछ भी खाएं वो absorb नहीं होंगे and इससे related function जो है that will be badly affected. तो weakness, stomach pain, constipation, headache, loss of appetite, भूख ही नहीं लगेगी, ठीक है, are some of the common symptoms of the disease. Gone case. ठीक है, तो दोज आर द कॉमन इन एक्सट्रीम केसेस, इन द एक्सट्रीम केसेस द इंटेस्टाइनल परफोरेशंस आर कॉज्ड, दैट इज देयर आर सम माइन्यूट पोर्स विल बी फॉर्मड इन द इंटेस्टाइन, और जब इंटेस्टाइन में छेद हो जाएंगे तो यू नो व्हाट आर द बैड इफेक्ट. ओके, सो द कॉमन सिम्पटम यू आर स्टडीइंग दैट इट लीडिंग टू द वीकनेस, स्टमक पेन, कॉन्स्टिपेशन, स्टमक पेन, कॉन्स्टिपेशन, हेडेक एंड लॉस ऑफ एपेटाइट. उसके बाद क्या कह रहा है, देयर आर सम ऑफ द कॉमन सिम्टम्स ऑफ द डिजीज एंड इंटेस्टाइनल परफोरेशन एंड डेथ आर द अल्टीमेट थिंग, दैट इज इफ द डिजीज इज नॉट टेकन केयर ऑफ एंड द ट्रीटमेंट इज नॉट स्टार्टेड ऑफ, देन व्हाट विल हैपन, देयर विल बी स्मॉल पोर्स, परफोरेशन विल टेक प्लेस इन द इंटेस्टाइन एंड वॉट एवर फूड वी आर ईटिंग दैट विल फ्रॉम द दीज पोर्स विल कम इन टू द विसरा, विसरल ऑर्गन, एंड देन विसरल ऑर्गन्स विल गेट इन्फेक्टेड एंड देन इट मे लीड टू डेथ. So it is necessary that the test should be confirmed and the treatment should be begun as early as possible. Now it is written that the test is done by Vidal test. Vidal test is a culture test. It takes time. Culture tests are those tests which take little time because they are the things which are collected, maybe blood or viscera, whatever thing we are collecting for the test purpose. In this case it is blood. So they have to be cultured in the laboratory in order to see the number of pathogens. So the Vidal test takes little time and a classic case of in medicine. Iska kya usse koi lena dena nahi hai. It is simply a blunderous thing which has happened in the past in Britain. A classic case of the medicine that Mary Mellon was a lady. She was nicknamed as Typhoid Mary. This lady was suffering from typhoid and she was a cook by profession. She used to go to house and cook food. And she herself was carrier. She was not very much knowing it. ठीक है, common symptom है, पेट दुख रहा है और तो she never bothered about it and she used to go on working because maybe the condition of the family may be so harsh that if she stop work then there may be nothing to sustain the family. तो वो जाती थी एंड जी एंड इन दिस कोर्स शी स्प्रेड द डिजीज टू नंबर ऑफ फैमिलीज. ठीक है, तो देन शी इज बीन पनिश्ड ऑल्सो फॉर दैट. एनी वे, तो दैट इज द केस ऑफ टाइफॉइड. नाउ द नेक्स्ट इज निमोनिया. निमोनिया इज द डिजीज विच मेनली कॉज इन द लंग्स एंड देन इट ऑल्सो कॉज इन द अदर पार्ट्स. ठीक है, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम की ये डिजीज है मेनली, इसलिए इसके बारे में पढ़ते हैं. द बैक्टीरिया पैथोजन कौन से हैं, इसके टू पैथोजन्स आ गए, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी, नाम से पता पड़ रहा निमोनिया तो निमोनिया होगा, बट दूसरा है हीमोफाइलस इन्फ्लुएंजा. इन्फ्लुएंजा इज एक्चुअली ए डिजीज विच इज कॉल्ड बाय द वायरस, तो डोंट गेट कंफ्यूज दैट इज इन्फ्लुएंजा के कॉजिंग वायरस, इट इज बैक्टीरिया एंड दे आर रेस्पॉन्सिबल फॉर निमोनिया. इवन इन्फ्लुएंजा में भी क्या रेस्पिरेटरी सिस्टम को तो अफेक्ट होता है, तो दीज टू आर द बैक्टीरिया विच आर कॉजिंग निमोनिया इन ह्यूमन एंड इट इन्फेक्ट एल्वियोलाई, लंग्स में रेस्पिरेटरी सिस्टम में जाकर के कहाँ एल्वियोलाई को अफेक्ट करेंगे, क्या करेंगे ये एल्वियोलाई आर एयर फिल्ड कैविटी एंड दे विल फिल बिकॉज ऑफ देयर इन्फेक्शन इट विल फिल विद सम सॉर्ट ऑफ फ्यूड वाटर लाइक थिंग. सो द एरिया फॉर एक्सचेंज ऑफ गैसेज डिक्रीजेस एंड हेंस द बॉडीज ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी विल डिक्रीज. Hence, the person will feel suffocated. और इंडिया जैसे केस में वहाँ वैसे ही पहले हीमोग्लोबिन कम रहता है और ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट भी कम होगा, ऑक्सीजन का एक्सचेंज भी कम होगा, तो इट इज़ इसको कहते हैं करेला, वो भी नीम चढ़ा, मतलब इट विल बी वेरी सीरियस.
ठीक है. सो सच पीपल आर एंगेज इन टू हैवी एक्टिविटीज लाइक रिक्शा पुलिंग और लेबरियस वर्क एंड ऑल, देन इट विल बी लाइफ थ्रेटनिंग फॉर देम, दे मे डाई. ठीक है. तो ये दिखा एज अ रिजल्ट ऑफ इन्फेक्शन द एल्वियोलाई इन्फेक्शन द एल्वियोलाई गेट फिल्ड विद फ्लूइड लीडिंग टू द सीवियर प्रॉब्लम इन रेस्पिरेशन. सिम्टम ऑफ निमोनिया इंक्लूड फीवर, चिल्स, ठंड लगना, ठीक है, कॉफ एंड हेडेक, एंड इन सीवियर केसेस द लिप्स एंड द फिंगर नेल्स, लिप्स एंड द फिंगर नेल्स वेयर विच आर अवे फ्रॉम द हार्ट, दे विल गेट लेस ब्लड सप्लाई एंड दे विल अपीयर ब्लूइश इन कलर, ग्रेइश इन कलर. तो लिखा द नेल में टर्न ग्रे और ब्लू इन कलर. नाउ कभी चोट लग जाती है तो एक नेल हो सकता है, बट इफ ऑल द नेल्स आर टर्निंग द सेम तो इट इज केस सीवियर केस, जिसके बाद लौटना बहुत मुश्किल है. अ हेल्दी पर्सन अक्वायर दिस इन्फेक्शन थ्रू ड्रॉपलेट्स एंड एरोसोल. जब कोई खांस रहा है हमारे सामने बैठ करके, छींक रहा है हमारे सामने बैठ करके, सो वी आर वेलकमिंग द डिजीज इन टू अस. सो उसके लिए ये मास्क लगा के घूमना है या फिर हैंकी रख लेना है. पहले आता था ना वो बस में छींक रहा होता है तो बोले हमेशा हैंकी रखो नाक के ऊपर, है ना, तो एरोसोल को जाने नहीं दे. वैसे इट इज द ड्यूटी ऑफ द पर्सन हु इज कॉफिंग एंड स्नीजिंग, ही शुड कीप. वो नहीं रख रहा है तो यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर बॉडी एट लीस्ट. रिलीज बाई इन्फेक्शियस पर्सन और इवन बाई शेयरिंग ग्लासेज यूटेंसिल्स ऑफ द इन्फेक्टेड पर्सन, तो उनसे दूर ही रहे. इसके अलावा देर आर सम अदर बैक्टीरियल डिजीजेस लाइक डिसेंट्री, प्लेग, डिप्थीरिया एंड सम अदर कॉमन बैक्टीरियल डिजीजेस की दे रखें. ठीक है, टू डिजीज है. चार्ट बनाइएगा घर पर बैठ करके. हाउ यू मेक चार्ट, फर्स्ट पैथोजन, देन मोड ऑफ ट्रांसमिशन, देन कॉमन सिम्टम्स, देन टेस्ट. ठीक है, निमोनिया का कोई टेस्ट नहीं दिया है तो ये चीज़ याद रखना. और डिजीज कोई दवाइयाँ नहीं बतानी, आपको डॉक्टर नहीं बना रहा. नेक्स्ट इज द वायरल डिजीजेस. वायरल डिजीज में सबसे पहले है दैट इज द फ्लू. तो देखिए द मेनी वायरस कॉजेज डिजीज इन ह्यूमन बींग. उनमें सबसे पहला है राइनो वायरस. राइनो वायरस जो है रिप्रेजेंट वन सच ग्रुप ऑफ द वायरस विच कॉजेज मोस्ट इन्फेक्शियस डिजीज इन द ह्यूमन बींग, दैट इज कॉल्ड कॉमन कॉल्ड. कॉमन कॉल्ड में क्या है, रेस्पिरेटरी सिस्टम इज अफेक्टेड. एक्यूट रेस्पिरेटरी डिजीज को हम कहते हैं. उसके साथ में खांसी हो सकती है, हॉर्सनेस हो सकता है, गला सूखा सूखा सा रह सकता है, सूखी खांसी हो सकती है, फीवर भी हो सकता है. ठीक है, तो ये क्या लिखा है, दैट इज द कॉमन कॉल्ड एंड दे इन्फेक्ट द नोज एंड रेस्पिरेटरी सिस्टम पर्सेस बट नॉट द लंग्स. एल्वियोलाई में नहीं जा रहा है, इट इज ओनली अप टू दिस लंग. ठीक है, द कॉमन कॉल्ड इज करेक्टराइज बाय द नेजल कंजेशन एंड डिस्चार्ज. नाक बहती रहेगी उसकी, सोर थ्रोट, गला सूखा सूखा सा, रूखा रूखा सा, हॉर्सनेस व्हेन यू स्पीक, द साउंड विल बी डिफरेंट, लाइक खांसी भी अलग टाइप की आती है. यू कॉफ, गोइंग ऑन कॉफ बट देयर इज नो स्पुटम कम्स. ठीक है, कॉफ एंड हेडेक एंड टायर्डनेस. ठीक है, एंड इट लास्ट फॉर 3 to 7 days. ये अलग अलग तरह के वायरसेस हैं एंड देयर द इम्पैक्ट, देयर द पीरियड ऑफ इन्फेक्शन इज ऑल्सो डिफरेंट. यू नीड नॉट टू टेक एनी मेडिसिन, क्योंकि आप दवाई लें चाहे नहीं लें, इट विल गेट क्योर्ड बाय दैट पीरियड. बट दवाई हम इसलिए लेते हैं बिकॉज ऑफन इंडिया पीपल आर वीक. ठीक है, वीक आई एम सेइंग नॉट फॉर द हेल्थ पर्पज, आई एम नॉट सेइंग मस्कुलर पावर से मैं नहीं कह रहा हूँ, बट वी आर नॉट टेकिंग प्रॉपर बैलेंसड डाइट मोस्ट ऑफ द इंडियन. तो फिर क्या होगा, और इम्यूनिटी में भी वीक एंड वी मे गेट इन्फेक्टेड बाई अदर डिजीजेस. तो वह डॉक्टर आपको थोड़े से विटामिन वगैरह दे सकते हैं या कुछ एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब कर देंगे, सो दैट अदर पैथोजन विच आर कमिंग दैट कैन बी कंट्रोल्ड. मेरा कोई सेंस नहीं है. नाउ ड्रॉपलेट्स रिजल्टिंग फ्रॉम द स्नीज एंड द कॉफ ऑफ इन्फेक्टेड पर्सन व्हेन दे आर इनहेल्ड और व्हेन दे फॉल ऑन योर हैंड और व्हेन यू फॉल. कुछ जरूरी नहीं है कि आपने नाक बचा लिया और सोचे कि सब कुछ हो गया. आपका हाथ यूँ रखा है, किसी ने छींक दिया आगे इसके ऊपर, थोड़े दिन यू टेक योर हैंड ऑन दम फेस एंड यू मे जस्ट ट्रांसफर इट. देन अदर ऑब्जेक्ट्स भी लिखे हैं, जैसे पेन ले लिया आपने, बुक ले ली, ये सारी चीज़ें आज हम इस पर इम्प्लीमेंट कर रहे हैं कोरोना पर. तो वॉट वी आर इम्प्लीमेंटिंग फॉर द प्रिकॉशन प्रिवेंशन अगेंस्ट कोरोना, द सेम थिंग इज हियर, दैट इज पेन नहीं लें, किसी का बुक नहीं शेयर करें, टीचर्स बोल रहे हैं तो कॉपी चेक करें उसमें पता नहीं क्या आएगा. ठीक है, आपके लिए एग्जाम्स की बात आ रही है ना, और टीचर्स आर सेइंग ऑल्सो फादर पीपल में कम चिल्ड्रन में कम फ्रॉम गॉड नो व्हाट बैकग्राउंड, दे मे हैव समवन इन देयर फैमिली कोरोना एंड ऑल एंड देयर टॉपिक्स में भी इन्फेक्टेड है.
तो है यार, कर लो हाथ कॉपी चेक करके मुंह पे नहीं रखना है। बिफोर यू टचिंग योर फेस यू हैव टू वॉश योर हैंड्स 40 to 60 seconds विद सोप। ये जो डिसइंफेक्टेंट हैं उनसे ज़्यादा फ़ायदा नहीं है, मतलब फ़ायदा क्या है, बिकॉज वी आर जस्ट सिंपली प्रोनाउन हो, इससे कुछ नहीं होते, ठीक है। दैट में नॉट अफेक्ट द क्या कहते हैं इन्फेक्शन, प्रिवेंट द इन्फेक्शन इफ वी आर नॉट प्रॉपरली यूजिंग इट, तो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, तो ये चीजें नहीं यूज़ करना है किसी भी इन्फेक्टेड पर्सन का, पेन बुक्स का डोरनोब्स। अब क्या बता, हमसे पहले बताने के देर आर सम कॉमन डोर्स विच एवरी वन इज टचिंग, स्पेशली द स्प्रिंग डोर्स। स्प्रिंग डोर्स आर देयर समवेयर, तो हर एक कोई पुश करके जाना है। नाउ एटिकेट सेज दैट वी शुड नॉट पुश विद द लेग्स, ठीक है, बट इन दैट केस यू कैन पुश इट विद योर शर्ट विथ योर शोल्डर। तो कुछ कर सकते हैं तो बढ़िया है, नहीं भी करें तो क्या है, सिंपली यू डू वट एवर यू वॉन्ट टू डू, बट डोंट टच योर फेस विथ इट एंड वॉश योर हैंड वेन एवर यू आर आउट, गो होम, टेक बाथ प्रॉपरली। कंप्यूटर कीबोर्ड हाउ विल यू अवॉइड, मुझसे पहले पता नहीं कितने यूज करेगा। तो कंप्यूटर कीबोर्ड, माउस होल्डिंग, एवरीथिंग टू डन बाय माउस होल्डिंग, दीज आर कॉजिंग इन्फेक्शन टू द हेल्दी पर्सन, ठीक है। ओके, तो दीज आर, अब आया है सबसे इंपॉर्टेंट वन, दैट इज द मलेरिया। मलेरिया का पूरा एक लाइफ साइकिल देखा है, दैट इज वाई इट इज इम्पॉर्टेंट। नाउ सम ऑफ द ह्यूमन डिजीज विच आर कॉज बाय प्रोटोजोआ 2, एंड उनमें से सबसे डेंजरस है मलेरिया। इंडिया इज रिपोर्टेडली हाईएस्ट डेथ रेट ऑफ मलेरिया, एक्सीडेंट से भी ज़्यादा लोग यहाँ पे मलेरिया से मरते हैं, ठीक है। बट वेन एवर देर इज एनी एक्सीडेंट इट बिकम न्यूज़, कोई मलेरिया से मरता है तो न्यूज़पेपर में आप पूरा पेपर ढूंढ लीजिए पूरे साल भर के, यू कैन हार्डली गेट 1 or 2 न्यूज़ इफ इट मलेरिया इज द एपिडेमिक, वो काफ़ी ज़्यादा फैलने लग जाओ। नाउ मलेरिया इज कॉज बाय द डिफरेंट टाइप ऑफ पैथोजन प्रोटोजोन्स एंड अकॉर्डिंगली उनके नाम भी हैं, देखिए प्लाज्मोडियम वाइवॉक्स, प्लाज्मोडियम मलेरिया, प्लाज्मोडियम फेल्सीपेरम, एंड द फेल्सीपेरम इज द मोस्ट डेंजरस वन। मलेरिया आसान है, उसको हम ट्रीट कर लेते हैं। वाइवॉक्स एंड फेल्सीपेरम जो है वो फेल्सीपेरम में तो मतलब पक्का है, जाएगा आदमी, बचा लो उसको, ठीक है। आर रेस्पॉन्सिबल फॉर द डिफरेंट टाइप ऑफ मलेरिया, ऑफ दिस द मैलिग्नेंट मलेरिया कॉल बाय द प्लाज्मोडियम फेल्सीपेरम इज द मोस्ट सीरियस वन एंड इवन फेटल। तो फेटल तो होना ही है, आदमी क्या है यहाँ पे, दिस मलेरिया का फीवर क्या होता है ऑल्टरनेट डेज में आ रहा है, या देन द पीपल थिंक आई एम ओके, बट इज नॉट ओके, इज नॉट ओके, तो ही विल बी कॉट बाई डिजीज। तो इसलिए जरूरी है कि वो जो है मतलब पूरा ट्रीटमेंट करा के बाहर आए। नाउ लेट अस टेक ए ग्लांस ऑफ द लाइफ साइकिल ऑफ प्लाज्मोडियम। तो आई विल सिंपली टेक यू टू द सेंस, पहले मैं स्क्रीन शेयर कर देता, मैंने तो करा नहीं था, एंड आई विल एक्सप्लेन यू विद द डायग्राम। ओके, सो दिस इज द मलेरिया लाइफ साइकिल ऑफ द मलेरियल प्लाज्मोडियम। तो प्लाज्मोडियम एंटर, देखिए ये हाथ है एक आदमी का और मच्छर वहाँ बैठा है, बेवकूफ होगा, इतना सामने मच्छर बैठा तब भी भगाया नहीं उसने। सो व्हेन द मस्कीटो इज बाइटिंग दैट पर्सन, ही द मस्कीटो इज एंटरिंग द क्या कहते हैं स्पोरोजाइट्स ऑफ द मलेरिया। ओके, स्पोर्स ऑफ द मलेरिया, मे बी वाइवॉक्स, फेल्सीपेरम, जो भी है, तो उसको वो छोड़ देगा। नाउ द स्पोरोजाइट्स ऑफ द मलेरिया आर लिविंग इन द सलाइवरी ग्लैंड ऑफ मस्कीटो, एंड व्हेन दे सक द ब्लड, पहले दो तीन सारी चीजें क्लियर कर देता हूँ। मलेरिया मस्कीटो इज नॉट फीडिंग ऑन आवर ब्लड, इट रिक्वायर्स आवर ब्लड और आरबीसी इन ऑर्डर टू रेज देयर एग्स, ठीक है। उनके अंडों को पालने के लिए हमारा आरबीसी चाहिए उसको, फॉर दैट इज सकिंग द ब्लड, एंड दैट इज वाई ओनली फीमेल इज एंगेज्ड इन दिस डर्टी वर्क, मेल्स आर अवे फ्रॉम दिस वर्क। एंड व्हेन दे आर सकिंग द ब्लड, सो द ब्लड हैज एबिलिटी टू क्लॉट, सो इट मे क्लॉट इन टू देयर प्रोटोडियम, उसके अंदर वो क्या कहते हैं जम सकता है, क्लॉट हो सकता है। तो फॉर प्रिवेंटिंग दैट दे फर्स्ट एंटर सम सलाइवा इन आवर बॉडी, एंड द सलाइवा कंटेन एंटी क्लॉटिंग एंटी कोगुलेंट, एंड दैट इज वाई द ब्लड विल नॉट क्लॉट,
एंड जब वो सलाइवा छोड़ रहे हैं दैट टाइम द प्लाज्मोडियम ना हाउ प्लाज्मोडियम स्पोरोजाइट नोज कि मैं यहाँ चला जाऊँगा फिर ये इट्स इट्स ऑल भगवान की महिमा है, भगवान ने इतने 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 तरीके निकाल लिए ना आदमियों को मारने के लिए, गंदे लोगों को मारने के लिए, अच्छे भी मर जाते हैं फिर गेहूँ के साथ भी पिस जाती है एनी वे दैट इज समथिंग डिफरेंट. तो स्पोरोजाइट वन सेंटर इन देयर देन इट गोज थ्रू द ब्लड टू द लीवर. तो देखिए अब आगे लीवर में आगे द पैरासाइट स्पोरोजाइट रीचेज टू द लीवर थ्रू ब्लड एंड फ्रॉम ब्लड इट गोज इन टू द आरबीसी. द पैरासाइट रिप्रोड्यूसेस एसेक्सुअली. वर्ड याद रखना इन ह्यूमन बींग दे आर रिप्रोड्यूसिंग असेक्सुअली एसेक्सुअली इन लीवर एंड बस्टिंग द सेल्स रिलीजिंग इन टू द ब्लड. तो वो नए सेल अब जो आकर के आरबीसी को अफेक्ट कर रहे थे. पैरासाइट प्रोड्यूस असेक्सुअली इन आरबीसी सेल्स बस्टिंग द आरबीसी सेल्स कॉजिंग साइकिल्स ऑफ फीवर चिल्स. जब आरबीसी के अंदर ये रहते हैं ना तो वहाँ पे काफ़ी सारा ये मल्टीप्लाई होता है. जब वो मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो दे आर रिलीजिंग सम वेस्ट सब्सटेंस इन आवर बॉडी एंड इट इज दीज वेस्ट सब्सटेंसेज विच एंटर इन आवर बॉडी कॉजिंग अस सिक. उसी के कारण हमको बुखार आता है, चिल्स होते हैं. ठीक है इट मज रिटन इन सम वेरियर कि वो चिल्स क्यों होते हैं. So that is how we get the rupture of RBC is associated with the release toxic substance hemozyme, hana, and which is responsible for chills. A line underline kar lena, hemozyme, which is responsible for chill. अब आरबीसी को अपने आरबीसी के अंदर उसको अपनी साइकिल कंप्लीट करने में डिफरेंट ड्यूरेशन लग रहा है. सम वेराइटी कंप्लीट साइकिल इन 24 आवर्स, सम 36 आवर्स, सम 48 आवर्स एंड अकॉर्डिंगली वील गेट चिल्स, अकॉर्डिंगली वील गेट फीवर. कभी किसी मलेरिया में हमारे को फीवर 24 आवर्स बाद, मतलब हर अल्टरनेट डेज आ रहा है, कभी हमको डेढ़ दिन बाद आ रहा है कभी क्या. तो ठीक है दैट यू मस्ट रिमेंबर ना, अकॉर्डिंगली डॉक्टर कम टू नो दैट वट काइंड ऑफ मलेरिया इज इट. तो दिस प्रोसेस विल गो ऑन रिपीटिंग. इससे क्या हो रहा है, दो नुकसान हो रहे हैं. पहला इट इज रिड्यूसिंग आवर नंबर ऑफ आरबीसी, नंबर ऑफ आरबीसी गो ऑन डाइंग एंड सेकेंडली दे आर रिलीजिंग द हेमोजाइन इन आवर ब्लड एंड दैट इज लीडिंग टू द डिजीज एंड द डिजीज मे बी फेटल. ठीक है द डिजीज जो है चिलनेस जो आती है वो बहुत सिवियर हो सकती है एंड द फीवर में गो वेरी एक्सट्रीमली हाई. नाउ दिस प्रोसेस विल रिपीट इट नंबर ऑफ टाइम एंड दे विल लीव द मेल एंड फीमेल गैमेट्स. गैमेट्स भी यहाँ पर बन गए. अब क्या होगा, नाउ इफ द मस्किटो कम्स एंड बाइटर देन इट विल गो इन टू द मस्किटो. इफ दे आर नॉट डूइंग एंड वी आर नॉट वी कुड ऑल्सो कंट्रोल आवर चिल्ड्रन देन द मलेरिया विल सस्टेन, मतलब खत्म हो जाएगा वहीं पर. ठीक है विल ऑल्सो बी रिकवर एंड द मलेरिया विल नॉट स्प्रेड टू द नेक्स्ट पर्सन. बट बाई चांस अनदर मस्किटो, हेल्दी मस्किटो कम्स एंड बाइट्स अस. तो वेन मस्किटो बाइट्स तो क्या होगा, वो सारा प्रोसेस ने क्या है सलाइवा उसने छोड़ा है ना. नाउ इट इज टेकिंग द ब्लड इन एंड विद द ब्लड द गैमेट्स आर एंटरिंग इनटू द बॉडी ऑफ मस्किटो. अब इन द मस्किटो द फर्टिलाइज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन टेक प्लेस. देखिए फीमेल मस्किटो टेक द गैमेटोसाइट इनटू द ब्लड एंड फर्टिलाइजेशन एंड डेवलपमेंट टेक प्लेस इन द मस्किटोज गट. तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज टेकिंग प्लेस इन मस्किटो, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज टेकिंग प्लेस इन ह्यूमन एंड बोथ पैरासाइट्स आर रिक्वायर्ड फॉर मलेरियल पैरासाइट. मलेरियल पैरासाइट को दो मतलब होस्ट चाहिए. कौन कौन होस्ट चाहिए, ह्यूमन भी चाहिए और मस्किटो भी चाहिए. इफ एनी वन ऑफ देम इज नॉट देयर ऑल द मलेरिया causing pathogens will die. Now we cannot eliminate all the human beings. What we can do is we can eliminate mosquito. Mosquito marna mushkil kaam hai. So what we can do is we can prevent ourselves from getting bitten by the mosquito. And once this fertilization will take place then they will produce spores and the spores will be sporozoite and now again mosquito is ready to infect the disease to the next person. That's all for today. Thank you children.